हेलो दोस्तों, मैं राजेश वर्मा। आप देख रहे हैं रियल सर्विस यूट्यूब चैनल। दोस्तों, फ्रिज को डीफ्रॉस्ट कैसे करते हैं, चलिए हम इस वीडियो में देखेंगे। तो डीफ्रॉस्ट करने के लिए हम यहाँ पर इसकी जो दरवाजा है उसे खोलते हैं। दोस्तों, फ्रिज को आखिर डीफ्रॉस्ट करने की ज़रूरत कब पड़ती है, चलिए समझते हैं। कई बार हम फ्रीजर में काफ़ी सारी आइस जमती है तो उसको पेचकस, चाकू या किसी नोकीला चीज़ से निकालने की कोशिश करते हैं तो हमें बड़ी नुकसान हो जाती है। कई बार फ्रीजर छेद हो जाती है और उससे गैस लीक हो जाता है। तो दोस्तों, यहाँ पर अगर फ्रीजर में काफ़ी सारी बर्फ़ अगर जम गई है तो यहाँ देखते हैं कि जो थर्मोस्टेट कंट्रोलर है, यहाँ बीच में एक बटन लगी हुई है, इसको डीफ्रॉस्ट बटन कहते हैं। अगर हम इसको अंदर की तरफ पुश करते हैं तो ये जो बटन है अंदर की तरफ दब जाती है और फ्रिज में लगी कंप्रेसर जो ऑफ हो जाता है, जिसके कारण से फ्रिज कूलिंग नहीं करता। उस समय फ्रिज में जमी सारी बर्फ़ जो है पानी बनकर बाहर निकल जाती है। जैसे ही फ्रिज की जो बर्फ़ पानी बनकर बाहर निकलता है तो धीरे धीरे ये जो बटन है डीफ्रॉस्ट वाली, ये भी बाहर आ जाती है और फिर से फ्रिज में लगी कंप्रेसर को ऑन करता है और फ्रिज फिर से कूलिंग होने लगता है। तो दोस्तों, इस तरह से डीफ्रॉस्टिंग काम करती है। तो फ्रिज की अगर फ्रीजर में काफ़ी सारी बर्फ़ जम जाए तो ये जो बीच वाली बटन है इसको दबाकर हम डीफ्रॉस्ट कर लेंगे। इससे फ्रीजर के अंदर सारी बर्फ़ पानी बनकर बाहर आ जाएगा। इस तरह से हम फ्रिज को डीफ्रॉस्ट कर सकते हैं। हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपनों के साथ शेयर कीजिएगा। हम फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में।